अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। देखें, अगला जो मौजू शाह साहब ने दिया है वो काली खांसी का मौजू है। बच्चों में काली खांसी हो जाती है। दरअसल काली खांसी एक असाबी तहरीक होती है। बच्चों की आँखें बहुत सफ़ेद होती हैं, उनका जो है कमज़ोरी उनमें ज़्यादा हो जाती है। दूध उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। दूध ऐसे मुंह में रख कर ऐसे रखते रहते हैं मुँह, और गुजारते नहीं। तुरस चीज़ें हाँ अगर उनको दी जाएँ, कोई फांटा टाफ़ी दी जाए, इस तरह की चीज़ें, खट्टी चीज़ें फिर भी खा लेते हैं, लेकिन दूध नहीं पीते क्योंकि तहरीक असाबी होती है। दूध उन्होंने बेचारों ने क्या पीना होता है, तो काली खांसी दूध पीने से और भी बढ़ जाती है। तो इसमें हमारे बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि काली खांसी में मूंगफली दी जाए, कूट के ना मूंगफली, थोड़ी थोड़ी मूंगफली बच्चों को दी जाए, इससे बहुत अच्छा फ़ायदा होता है काली खांसी को। तो इसमें नुस्खा एक ले लें, फटकड़ी, सफ़ेद फटकड़ी आप खिल कर लें, आंवला ले लें, काली हरीड़ ले लें, एक तोला हर चीज़ ले लें। तो इसमें एक चुटकी बच्चों, छोटे बच्चों के लिए चुटकी हर 2 घंटे बाद दें। तो इंशाअल्लाह 4-5 खुराकें रोज़ाना इस तरह दें, तो 2-3 दिन में ही इंशाअल्लाह ये फटकड़ी, ये अपना जो काली खांसी है बिल्कुल अल्लाह पाक आसानी कर देते हैं। इसमें छोटे बच्चों को ये दें। अचार और भुना हुआ गोश्त बेहतरीन खुराक है। जैसे जैसे तुलसी हम देते जाएंगे, एक तरह ये फंगस की बुनियाद पर इलाज होता है। फंगस की बुनियाद पर, ये फंगस की तरह बीमारी है ये काली खांसी। तो फंगस का इलाज कर दिया जाए तो काली खांसी खुद ब खुद दूर हो जाती है। तो इस तरह ये इलाज किया जाए, यानी तुलसी देकर काली खांसी ठीक हो सकती है। तो अल्लाह पाक आसानी करे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अरे भाई एक मिनट रुकिए, इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है और आप देखकर वैसे ही जा रहे हैं। कम से कम एक लाइक तो कर दीजिए। और हाँ, YouTube की इतनी बड़ी दुनिया में फिर आप हमें कहाँ ढूंढेंगे, तो इसका भी एक हल है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर बेल के आइकन पर क्लिक कर दीजिए। हमारी वीडियोस आपको खुद नज़र आएंगी। शुक्रिया।